तो हाय बडीज, आज हम बात करने वाले हैं फ्रीअप ऐप के फायदे और नुकसान के बारे में। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। ध्यान से अभी मैंने स्टार्ट ही किया है हॉल, फ्रीअप हॉल। थंबनेल के लिए भी वेट। जैसा कि आपको पता ही होगा कि फ्रीअप ऐप एक ऐसी यूजफुल शॉपिंग साइट है जहां से आप अपने प्रोडक्ट्स को शॉपिंग कर सकते हैं बाय पेइंग ओनली शिपिंग चार्जेस। So yeah, by paying only shipping charges, you can shop from there your products like clothing or beauty products, makeup products or home decor. So any useful item you want, you can order from that site by paying only shipping charges. So this is that अभी जाके प्ले स्टोर पर डाउनलोड कीजिए फ्रीअप ऐप फॉर फ्री। ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं और डाउनलोड द फ्री ऐप फ्रॉम प्ले स्टोर नाउ। तो जैसा कि आपको टाइटल देख के पता चल ही गया होगा कि मैंने भी फ्रीअप ऐप से कुछ पर्सनल यूज़ के लिए प्रोडक्ट्स मंगवाए थे, जिसमें मेरे क्लोथिंग इंक्लूडिंग है, मेरे some my beauty products like makeup and accessories और आज हम क्लोथिंग से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। First up in my closet I have this. I have ordered this one piece fish cut dress. You can see this has beautiful crochet work on it. Ordered this, received me like this. इसका फ्रंट है और इसका बैक देख सकते हैं। बहुत ही नीचे सॉफ्ट है। तो ये मुझे कॉस्ट किया था लाइक ओनली, और कॉस्ट इफेक्टिव बना था मुझे। It was like only for 50 shipping charges and 500 coins something, I don't remember। कॉइन सिस्टम क्या है ये मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगी, तो बने रहिए वीडियो पर। आज बहुत ज़्यादा मैस होने वाला है वीडियो के बाद, कोई बात नहीं, मेहनती बच्चे हैं। सेकंड आई हैव दिस कैजुअल टॉप एंड शॉर्ट्स कॉम्बो दैट आल्सो आई ऑर्डर्ड ओनली फॉर 50 शिपिंग चार्जेस। तो मैंने इस ऐप का खूब फायदा उठाया, तो आप भी जाइए। तो ये है मेरे पास कैजुअल टॉप। आई थिंक मैंने ये बहुत 400 में। सो दिस इज द साइड शोल्डर टॉप, वेरी क्लासी एंड इट कैन बी worn इन डेली वेयर, और जैसे डेली वेयर यूज करते हैं। और ये शॉर्ट्स इसके साथ में आई थी जो कि ऐसे आई थिंक मैंने इसे अपनी प्रीवियस वीडियो में भी दिखाया था। तो राइट गाइस, बिल्कुल सही पकड़ते हैं आप। सो इस डेनिम में नीचे भी रग टाइप का दिया हुआ देख सकते हैं। तो ये बहुत ही क्यूट लगा था मुझे, तो मैंने इसे देखते ही ऑर्डर कर दिया था। और मैंने इसे शॉप में नहीं मंगाया, मैंने देकर ही परचेज किया था। तो थर्ड मेरे पास है ये क्लीनिंग एक्सपीरियंस, जो कि ये भी मैंने पिछली वीडियो में यूज़ किया था।
एक लॉन्ग गाउन टाइप है आई थिंक। इसे मैंने फॉर 800 कॉइन्स और 800 समथिंग कॉइन्स में मंगाया था। ये कुछ इस टाइप का स्ट्रिप है और तो ये भी मुझे बहुत क्यूट लगा था। तो फर्स्ट टाइम मैंने ही बाय किया था बिकॉज मुझे लगा कि यार 700-800 कॉइन्स और समथिंग लाइक रियल स्टफ, तो मैंने रिसीव कर दिया था फर्स्ट टाइम। बट आफ्टर 1 or 2 weeks आई थिंक आई ऑर्डर्ड इट। नेक्स्ट आई हैव टू टॉप and one black jeans combo. I have ordered this from the same seller. One of the tops is this. So one of this top is this. तो ये एक क्रॉप टॉप था बेसिकली, जो मैंने सेम सेलर से स्वैप में मंगवाया था। आप देख सकते हैं इट इज़ फ्रंट में एम्ब्रॉयडर्ड है और नीचे इसका क्यूट सा नोट दिया हुआ है और बैक में सिंपल क्रॉप टॉप की स्टाइल में है। तो ये तीनों आइटम्स फ्रॉम द सेम सेलर आई हैव ऑर्डर्ड इन द एक्सचेंज प्रोसेस। और एक्सचेंज प्रोसेस क्या होती है कि आपके पास कोई ऐसी अनयूज़फुल आइटम्स हो जो आपके यूज़ में ना हो, तो आप उसे स्वैप करके किसी और सेलर की अनयूज़फुल आइटम परचेज़ कर सकते हैं। तो मैंने भी उस सेलर से उसकी अनयूज़फुल और सेलिंग अनयूज़फुल आइटम्स को बाय किया था। तो या सेकेंड टॉप दैट आई एम शोइंग यू इज दिस ऑफ शोल्डर टॉप। तो इसे आप ऑफ शोल्डर की तरह भी वेयर कर सकते हैं लाइक दिस, और नहीं तो इसके साथ स्ट्रिप्स भी गिवन है। अगर चाहे आप नॉन ऑफ शोल्डर टाइप भी वेयर कर सकते हैं। ये भी स्ट्रिप्ड क्रॉप टॉप मुझे बहुत पसंद आया था, तो मैंने एक आइटम के बदले 3 आइटम को स्वैप किया था। तो वो सेलर काफ़ी जल्दी रेडी हो गई थी, तो मैंने भी स्वैप कर लिया। मौके का फ़ायदा उठाते ही चौका मार दिया। Oh my God! Wow! तो इसके साथ जो रग जीन्स मैं आपको नेक्स्ट हॉल में दिखा दूँगी, क्योंकि अभी वो वॉशिंग में दिया हुआ मैंने। नेक्स्ट knitted top। तो इसे मैंने आई थिंक 100 कॉइन्स में मंगवाया था। देख सकते हैं इसका मटेरियल कुछ इस टाइप का है, निटेड मटेरियल, और फ्रंट में ये स्क्वायर नेक है, बैक में राउंड नेक। ये भी मुझे काफ़ी पसंद आया था और इन यूज फॉर समर्स ये भी काफ़ी क्यूट मुझे लगा। So this one I have ordered। जब मैंने इसे ऑर्डर किया था तो मुझे लगा ये शॉर्ट टॉप होगा, बट जब ये मुझे रिसीव हुआ तो ये काफ़ी लॉन्ग टॉप था लाइक दिस, यू कैन सी। इसके बैक पे नोट दिया हुआ है, क्यूट सा नोट है, आप इसे बांध सकते हैं। और ये स्लीवलेस है। लॉन्ग टॉप था, बट जब मैंने इसे रिसीव किया तो मुझे काफ़ी पसंद आया, तो लॉन्ग में भी काफ़ी बेटर मुझ पर सूट कर रहा था। तो या तो लास्ट एंड वन ऑफ माई फेवरेट, आप इसे कह सकते हैं, दिस इज़ वन ऑफ माई फेवरेट ऑफ शोल्डर स्टाइल। तो ये ऊपर से इसे मैंने कॉइन्स में नहीं, आई पेड फॉर इट फॉर नथिंग मोर देन 250 रुपीज़, सो आई बाय इट फॉर मनी। तो ये नॉर्मल लेंथ का
टॉप है, अगर कोई 5 फीट से कम का होगा तो सही लॉन्ग टॉप की तरह आएगा, बट मेरे लिए एक नॉर्मल लेंथ की टॉप थी। आप इसकी वियरिंग पिक्चर चेक कर सकते हैं। Please download the app from the link given below in the description. I love this app. So please go check it out. Coin system क्या होता है इस ऐप में? As you very well know, that you don't have to pay money for purchasing items from this app. Only you have to pay coins to buy or purchase any items from Freeup app. अब आप सोच रहे होंगे दैट्स द वेरी बिग क्वेश्चन, ये कॉइन्स हमारे Freeup वैलेट में आए कहाँ से? तो मैं आपको बता दूं कि आपके पास कोई भी इफ़ यू हैव एनी अनयूजफुल आइटम दैट इज़ नॉट इन योर यूज एनी मोर, तो यू कैन सेल इट ऑन दिस ऐप फॉर लिस्टिंग इट और फॉर कॉइन्स। तो दैट्स द वे यू कैन अर्न कॉइन्स ऑन दिस ऐप। तो अब मैं आपको बता दूँ कि कॉइन्स के थ्रू आप अपनी आइटम्स को कैसे सेल कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूँ, जब भी हम अपनी आइटम को कोड करेंगे, लाइक इफ़ यू वांट टू सेल एनी ऑफ योर आइटम फॉर 700 coins and you quoted your listing for 700 coins, so that means it is equal to the money value of around 250 to 300 rupees. So money value is 1/3 of the coins you quoted on your listing. If anytime you are out of your coins from your Freeup wallet, so you can also buy them on this app. See, I bought 2000 coins on very minimal amount, that is 300 rupees. So you can also buy coins on this app on very minimal amount. So yeah, that's all I want to say about the coin system on this app. वीडियो अच्छी लगी हो तो डू लाइक द बटन बिलो, शेयर टू योर फैमिली एंड फ्रेंड्स एंड कमेंट डाउन योर रिएक्शन एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. So be happy and stay safe at your homes. Bye.